ये है वी इंजन। तो इसके बारे में जान के आपका क्या फायदा, क्योंकि यहीं से आपको पता चलता है कि कोई इंजीनियर या इन्वेंटर किसी चीज की खोज कैसे करते हैं। सबसे पहले इंजीनियर्स ने बनाए इनलाइन इंजन, जिसे बनाना था आसान और मेंटेनेंस था कम और मिलती थी जबरदस्त पावर। लेकिन इसके साथ जुड़ी थी एक बड़ी समस्या। इसमें फोर्सेस को बैलेंस करने के लिए एक काउंटर बैलेंस की जरूरत पड़ती थी और यही था वो कारण जिसकी वजह से ज्यादा बड़े इंजन बनाना संभव नहीं था। तब इंजीनियर्स ने बनाया एक नया डिजाइन, नाम दिया उसे वी इंजन, क्योंकि था इसमें अरेंजमेंट सिलेंडर्स का वी के आकार में, जिसकी वजह से खत्म हुआ चक्कर काउंटर बैलेंसर का। और यही है वो इंजन जिसकी वजह से एक स्पोर्ट्स बाइक को कार के बराबर ताकत मिलती है। मजे की बात बताऊं, अगर मशीन डायनामिक्स को समझते हो तो आप बाइक के वी इंजन से कार चला सकते हो। वी इंजन की खोज किसने की थी?